कभी सोते सोते अचानक कान में भन भन की आवाज सुनी है। लगता है जैसे मच्छर जानबूझकर परेशान कर रहे हो। लेकिन सच क्या है? दरअसल मच्छर इतने छोटे होने के बावजूद अपने पंखों को बेहद तेजी से फड़फड़ाते हैं, लगभग 200 से 1000 बार हर सेकंड। यही पंखों की स्पीड हवा को काटकर हाई फ्रीक्वेंसी आवाज पैदा करती है, जो हमें भन भन लगती है। मजेदार बात यह है कि मच्छर उड़ते वक्त हर समय आवाज करते हैं, लेकिन जब वो हमारे कान के पास आते हैं तो हमारे कान बहुत सेंसिटिव होने के कारण ये आवाज और भी जोरदार सुनाई देती है। यानी मच्छर की भन भन कोई स्पेशल अटैक नहीं है, बस उसके पंखों की साइड इफेक्ट है। तो अगली बार मच्छर कान में भनभनाए तो समझ जाओ वो परेशान नहीं कर रहा, बस अपनी फ्लाइट की म्यूजिक चला रहा है।